नमस्कार दोस्तों, मेरे चैनल पर आपका बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों। आज की कहानी में हम बात करेंगे अमेजन जंगल के बारे में। अमेजन जंगल के दोस्तों 3 ऐसे जीव जो बहुत ज़्यादा खतरनाक माने जाते हैं। वैसे तो अमेजन जंगल खुद ही खतरनाक है दोस्तों। उसका तो हर पेड़, हर पत्ता, हर नदी, हर ज़मीन सब कुछ खतरनाक है। हर जगह कोई ना कोई मौत छिपी होती है वहाँ पर। लेकिन आज मैं सिर्फ 3 ऐसी जीव लाई हूँ दोस्तों आपके सामने। दोस्तों सोचिए, अगर हम किसी नदी में नहा रहे हैं और हमें अचानक से एक तेज करंट लगे और हमारा दिल बंद होने लगे, हमें बेहोशी आने लगे, तो दोस्तों कैसा लगेगा। और दोस्तों हम यही सोचते रह जाएंगे, ना प्लग है, ना तार है, ना कोई स्विच है, लेकिन करंट कहाँ से लगा, और सोचते सोचते हमें पता ही नहीं चलेगा कब हमारा दिल बंद हुआ। तो दोस्तों हम बात कर रहे हैं इलेक्ट्रिक ईल, जो पानी में वहाँ पाई जाती है, एक तरह की मछली। दोस्तों हमारे घरों में जो बिजली यूज होती है उसकी वोल्टेज होती है 220। और दोस्तों उस मछली के अंदर जो बिजली की तरंगें होती हैं दोस्तों 600 से लगाकर 800 तक वोल्टेज की बिजली होती है उसमें। उसके अंदर 6000 सेल होते हैं जो एक बैटरी का काम करते हैं और उन्हीं से वो बिजली निकलती है दोस्तों अगर वो किसी इंसान के उसकी चपेट में आ जाए तो उसका दिल बंद हो जाता है दोस्तों। और ऐसा ही नहीं, इंसान अगर कोई घोड़ा बहुत ताकतवर पानी पीने आए या मगरमच्छ उसकी चपेट में आ जाए तो वो भी सुन्न होकर पानी में डूब जाते हैं दोस्तों। इतना तेज करंट उस मछली से लगता है दोस्तों। तो ये थी इलेक्ट्रिक ईल की कुछ बातें। दोस्तों नंबर 2 पर हम बात करते हैं जगुआर की। जगुआर ऐसा नहीं है कि वहाँ पानी में ही सिर्फ मौत है। हम बात करते हैं जगुआर की, जो वहाँ का राजा माना जाता है। जैसे कि हमारे जंगलों का राजा इधर टाइगर माना जाता है, उसको वहाँ का अमेजन जंगल का राजा माना जाता है दोस्तों। होता तो वो बिल्कुल तेंदुए की तरह है, तेंदुए की तरह ही दिखता है। पीला उसका शरीर होता है, उस पर काले काले धब्बे होते हैं। और होता भी वो इन्हीं प्रजाति का है, बिल्ली प्रजाति की, जैसे टाइगर, शेर और ये तुम्हारा तेंदुआ। लेकिन वो इन सब में जो उसका जबड़ा है वो ताकतवर होता है। हमारे जो टाइगर और लेपर्ड है वो यहाँ से इंसान को घोट के गला मार देते हैं, लेकिन वो सीधा हमारे सर पे अटैक करता है और सर को ऐसे तोड़ देता है जैसे कोई बिस्किट, एक ही बार में। और कहते हैं मगरमच्छ की इतनी मोटी चमड़ी और कछुए की वो पीठ जिस पर गोली भी नहीं लगती, उसे भी वो एक बार में बिस्किट की तरह से बखेर देता है। तो दोस्तों जगुआर का जबड़ा बहुत ताकतवर होता है दोस्तों, और वो भारत में कहीं नहीं पाया जाता। वो सिर्फ अमेरिका और अमेजन के जंगल में ही पाया जाता है दोस्तों। उसके जैसा दिखने वाला यहाँ तेंदुआ अवश्य है, लेकिन जगुआर कहीं भारत में नहीं पाया जाता, ना तो किसी नेशनल पार्क में, ना ही किसी जंगल में दोस्तों। तो दोस्तों अब चलते हैं हम तीसरे जानवर की तरफ। जानवर क्या दोस्त, छोटा सा, एक इतना सा, जो बिल्कुल मछली या सिंपल सांप जैसा दिखाई देता है दोस्तों मैं बात कर रही हूँ दोस्तों बुलेट आंट। बुलेट आंट दोस्तों छोटी सी एक चींटी होती है, 1 इंच के बराबर होती है। लेकिन दोस्तों जब वो काटती है तो उसका जो बुलेट आंट नाम पड़ा है दोस्तों, इसी से पड़ा है कि जब वो काटती है तो जो उससे दर्द होता है वो दर्द ऐसा होता है जैसे कि जब किसी को गोली लगती है तो वैसा दर्द होता है, वैसा ही दर्द दोस्तों उसके काटने से होता है। ये सारी बातें दोस्तों रिसर्च में साबित हुई है। तो दोस्तों आंट चींटी, वहाँ पर एक जनजाति है दोस्तों, जब एक चींटी के काटने से इतना दर्द होता है और कई दिन तक बुखार आ जाता है इंसान को, और कई घंटे तक वो दर्द में तड़पता रहता है सिर्फ एक चींटी के काटने पर। दोस्तों अब आती है वहाँ एक जनजाति है, उसकी एक परंपरा। वहाँ पर कोई जनजाति रहती है, उसकी एक परंपरा है दोस्तों कि जब वहाँ पर कोई लड़का 13-14 साल का हो जाता है, यानी कि अपनी जवानी की तरफ वो कदम रखता है, तो वहाँ पर एक परंपरा है कि वो दस्ताने बनाते हैं पत्तों से 2 दस्ताने बनाए जाते हैं दोस्तों, और उनमें बहुत सारी आंट चींटी अंदर घुसा दी जाती हैं। पत्ते पत्ते में वो आंट चींटी घुसा दी जाती हैं। वो दस्ताने उस लड़के को पहनने के लिए दे दिए जाते हैं दोस्तों। और दोस्तों जब वो दस्ताने वो लड़का पहनता है तो सोचिए उसका क्या हाल होता होगा। एक चींटी के काटने से इतना दर्द, तो उसको कितना दर्द होता होगा। और 10 मिनट तक वो दस्ताने उसको पहनने होते हैं।
उस लड़के को ना रोना होता है ना चिल्लाना होता है। अगर लड़का रोएगा या चिल्लाएगा तो वो फेल हो जाएगा। वो नाचता रहता है दोस्तों और हंसता रहता है और उस दर्द को अंदर ही अंदर झेलता रहता है। जब 10 मिनट बाद उसके दस्ताने उतारे जाते हैं तब कहते हैं उसके हाथ बिल्कुल सुन्न हो चुके होते हैं और पूरे सूज चुके होते हैं और उसको तेज़ बुखार हो जाता है। कई दिन उसकी यही स्थिति रहती है दोस्तों। अब आप सोचिए कि कैसी परंपरा है और कितना दर्द होता होगा उसे अपने आप को मर्द और योद्धा साबित करने में। तो दोस्तों, आपको मेरी कहानी ये कैसी लगी? ये दोस्तों सच्ची कहानी है और ये रिसर्च की है वैज्ञानिकों ने, उसी पे आधारित है दोस्तों। जैसे कि नेशनल ज्योग्राफी में ये इनकी सत्यता पर आधारित बहुत बार प्रोग्राम आए हैं दोस्तों और इन्हें रिसर्च में साबित किया गया है दोस्तों। तो दोस्तों, मिलती हूँ ऐसी किसी छोटी सी कहानी पर फिर। तब तक के लिए दोस्तों अपना ध्यान रखिए। मेरा नया चैनल है, इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें दोस्तों और शेयर करें। धन्यवाद।